हर एक क्लास में आपको कुछ क्वेश्चंस हम असाइन करेंगे डिस्कशन बेस्ड, उनके आंसर्स आप रेगुलर बेसिस में लिखेंगे। एट द एंड कोई असाइनमेंट देख करके या कुछ टेस्ट फॉर्म देख करके करने के बजाय हम लोग शुरू से ही फ्रॉम क्लास वन कुछ क्वेश्चंस आपके लिए एट द एंड पुट अप करेंगे, डिस्कशन बेस्ड होंगे। उन क्वेश्चंस के आंसर्स को आप अपना एक सीट अलग तैयार करके उसमें नोट करेंगे, ठीक है। कहीं भी आपको कोई परेशानी हो रही है किसी पार्ट पे वो आप पूछ लीजिएगा, उसको हम लोग अलग से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। नाउ वी कैन स्टार्ट। ये फर्स्ट स्लाइड आप देख पा रहे हैं, यस स्लाइड सर, वन ये मिल रही है आपको ना? यस सर। ठीक है, लास्ट क्लास में हम लोगों ने एक बैकग्राउंड डिस्कस किया था, आज हम फर्स्ट पार्ट उसका स्टार्ट करेंगे। एंड दिस फर्स्ट पार्ट इज रिलेटेड टू डेवलपमेंटल थ्योरी ऑफ आयन एंड इंटर। What we have mentioned last time, that this ionic interaction is responsible mainly for departure from ideality, and the extent of ideality will be measured in terms of two properties: one, activity coefficient, and the other, conductance of solution. So these two properties will focus. We also mentioned that activity coefficient, in fact, is a measurement of departure from the ideality. So for which type of solutions we have mentioned activity coefficient as one? Do you remember it? जब हम लोग पिछली क्लास कर रहे थे उस क्लास में हम लोगों ने कुछ सॉल्यूशंस के लिए एक्टिविटी कोफिशिएंट का वैल्यू वन मेंशन किया था। कौन से सॉल्यूशंस थे वो जिनके लिए एक्टिविटी कोफिशिएंट वन अज्यूम किया जाता है? डाइल्यूट सॉल्यूशंस। डाइल्यूट सॉल्यूशंस, वेरी गुड। सो डाइल्यूट सॉल्यूशंस में ऐसा फिजिकल क्या होता है जिसके कारण से उसका एक्टिविटी कोफिशिएंट वन मानते हैं हम लोग? सर, डाइल्यूट होते होते उसका आयन आयन बीच का इंटरेक्शन मिनिमाइज हो जाता है, जिसके वजह से उसके एक्टिविटी कोफिशिएंट को हम लोग वन मान लेते हैं। वेरी गुड। इसका मीनिंग ये है कि वो सारे सॉल्यूशंस जिनमें आयनिक इंटरेक्शन एग्जिस्ट करता है वहां पर एक्टिविटी कोफिशिएंट का जो वैल्यू है दैट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो द सॉल्यूशंस इन विच द चांसेस ऑफ ionic interactions are increased, they are concentration, simply its meaning is number of ions are more. Secondly, it is the solutions of those electrolytes in which valence of the ion is more. So valence of the ion is more, what its implication would be? Charges are more. And since this theory is dependent on purely electrostatic interaction between the ions, so the moment you say that charges are more, it means you are indirectly saying that the chances of ionic interactions are more. And the third factor is dielectric constant of the medium and the temperature at which you are performing the experiment. So this temperature and dielectric constant, they are interrelated, means the change in temperature leads to a change in the dielectric constant of the medium also. So when you try to discuss these phenomena, you primarily consider three factors. One is concentration, other is valence of the ion,
And the third is temperature or dielectric constant of the medium. And those solutions in which concentration is high, valence is high, and dielectric constant is low, they are the solutions where the chances of ionic interactions are more. Secondly, what we have told you that the conductance also gets affected by the ionic interactions. Sir, please repeat the last line, sir. Network was last not good. Last line, I just have told that there are certain solutions in which the chances of ion-ion interactions are greater. Those solutions are solutions of electrolytes having high concentration, first factor, high valence of the ion, second factor, means जहां पर C का वैल्यू ज्यादा होगा, जहां पर Z की वैल्यू ज्यादा होगी, एंड थर्ड फैक्टर इज लो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ द मीडियम, D अगर कम है, तो ये तीनों ही फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है हाई आयन आयन इंटरेक्शन के लिए, और उसी कारण से सोल्यूशन की इक्विलिब्रियम प्रॉपर्टीज, चाहे वो स्टैटिक हो चाहे डायनेमिक हो, दे गेट अफेक्टेड. ठीक है. Second term which is coming into picture is conductance. Last time humne aapko ek question pucha tha ki you say that the movement of ions is different under the influence of the applied field strength. That you agree that each ion moves at a different speed. So if it is the case, then why the solution doesn't become charged? इसका आंसर मिला आपको? यस सर. हाँ, क्या आंसर मिला आपको इसका? सर, इन द हिटॉफ डिवाइस वी हैव स्टडीड दैट द नंबर ऑफ एन आयन मूव फ्रॉम द एनोडिक प्लेट इज आल्सो इक्वल्स टू द नंबर ऑफ कैटायन मूव फ्रॉम द कैथोडिक प्लेट. इट डज नॉट डिपेंड ऑन द स्पीड सर, इट्स जस्ट लाइक द सम. इफ द कैटायन स्पीड इज मतलब रिमूवल इज ऑलमोस्ट 5 and then ion is 3, then the sum total of the displacement of the ion will be 8, not neither 5, 3. It will be 8 from cation, 8 from anion. That's very good. There, Hitter provided a concept that irrespective of the speed of the ions, the number of ions discharged at an electrode, the number of ions moving away from an electrode, that remains same. So if the number of ions discharged or deposited remains same, it is the reason for electroneutrality of the solution. Now, you were saying that the main factor is ionic interaction that is purely electrostatic in nature. So indirectly what you were saying, the ion-ion interaction factor supports slow moving ion and just hinders the movement of the fast moving ion. At a later stage, you will observe that the ion which moves very fast gets hindrance in its movement by this ionic atmosphere. And the one which moves slow, that gets supported by the presence of this ionic atmosphere. So these were the preliminary ideas or the basic things for the formulation of Debye-Hückel theory of ion-ion interaction. तो आपके इस पूरे यूनिट पे जो Debye-Hückel theory का बार बार नाम आता है, what is it? Debye-Hückel theory आपको क्या देता है? जैसे आप van der Waals equation पढ़ा आपने, and you said that it gives us an equation for real gases. So, ये Debye-Hückel theory आपको क्या देता है? Can you guess that what really Debye-Hückel theory provides? कोई अगर आपसे पूछ लिया कि Debye-Hückel theory क्या है, you will say that it is based on ion-ion interaction. But what for it is used? Electrostatic interaction between ions. हाँ, वो तो उसका basic concept है.
इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरैक्शन ऑफ द आयंस के बेसिस पे उन्होंने एक इक्वेशन डेवलप किया, लेकिन ये आपको क्या देता है? रिवाइवल थ्योरी किस लिए यूज करते हैं आप? एनी अदर आंसर फॉर मी? कंडक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट कंडक्टिविटी नॉन ऑफ आइडियल इलेक्ट्रोलाइट बिहेवियर इन इलेक्ट्रोलाइट्स। ये इसका एक इम्प्लीकेशन है कि जब रिवाइवल थ्योरी को हम यूज करते हैं तो उसकी मदद से हम सॉल्यूशन की नॉन आइडियलिटी को एक्सप्लेन कर पाते हैं। बट इनिशियली व्हाट फॉर दिस रिवाइवल थ्योरी में है सर, यस सर, डिग्री ऑफ आयनाइजेशन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट ये वहां से निकाल लेंगे आप। जैसे अल्फा के लिए क्या एक्सप्रेशन यूज करते हैं, अभी तक तो आप यूज करते थे अरहेनियस थ्योरी। वहां से आप अगर कोई इलेक्ट्रोलाइट है जो मान लीजिए आपने ए बी इलेक्ट्रोलाइट लिया, ए प्लस और बी माइनस आयंस में ये कन्वर्ट हुआ, आपने कंसंट्रेशन ले लिया सी, अगर कंसंट्रेशन ले लिया और अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन मान लिया, तो रिमेनिंग कंसंट्रेशन आप क्या यूज करते हैं? ए बी के लिए यूज करते हैं सी इंटू वन माइनस अल्फा, और ए और बी आयंस के लिए क्या यूज करते हैं? सी अल्फा एंड सी अल्फा। तो आपको एक एक्सप्रेशन मिल गया फॉर द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट सी अल्फा इंटू सी अल्फा अपॉन सी इंटू वन माइनस अल्फा। तो अल्टीमेटली आपको एक एक्सप्रेशन मिल जाता है अल्फा के लिए। अभी डिवाइवल थियरी आपको एक दूसरा एक्सप्रेशन देगा अल्फा के लिए। कहीं आपने पढ़ा है कि डिवाइवल थियरी की मदद से अल्फा का क्या एक्सप्रेशन आता होगा? ऐसा मिला है आपको कभी किसी डिस्कशन में कि अल्फा यानी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को कंडक्टेंस वैल्यू से कैलकुलेट कर सकते हैं? कोई एक्सप्रेशन है? यस सर। क्या लिखते हैं उसमें, क्या बोलते हैं हमने? अल्फा इज इक्वल टू लैम्डा एम अपॉन लैम्डा नॉट एम, लैम्डा एम अपॉन लैम्डा जीरो, अल्फा एम अपॉन लैम्डा एम नॉट, एम मोलर कंडक्टिविटी एंड मोलर कंडक्टेंस डाइल्यूशन। एक है मोलर कंडक्टेंस एट ए गिवन कंसंट्रेशन जो आपने एम मान लिया, और लैम्डा नॉट क्या होता है? एक्सप्रेशन हो गया डेल सी बाई डेल जीरो आर लैम्डा एम बाई लैम्डा जीरो। ठीक है, अभी आप इसको देखेंगे कि हाउ इट कैन बी यूटिलाइज। नाउ कमिंग टू द मेन पॉइंट, that Debye-Hückel theory gives you a model for an electrolyte solution. Basic formulation kyun kiya? It just provided us an idea how the electrolyte solution behaves internally. Abhi tak to aap ye sare jo bhi aapne answers diye, they are the implications of Debye-Hückel theory of model of electrolyte solution. But the main thing which we utilize is a theoretical model for electrolyte solution. ठीक है, और उस मॉडल में क्या बताया? Each electrolyte which comprises of ions consists of a central ion surrounded by an ionic atmosphere, and the interaction between these ions is purely electrostatic in nature. So at this junction itself, something might strike you that why it is only electrostatic interaction, because the chances of weak interactions are always there. Kon kon se weak interactions padhe hain aapne? Ek to electrostatic interaction ho gaya, strong interaction hai between the oppositely charged ions. Other than that, which type of weak interactions have you ever studied? ignores the presence of them, assuming that the electrostatic interaction is so dominating that its influence supersedes the influence of other ionic interactions. So, यहाँ पर एक लैकुना है इस थियरी को डेवलप करने में।
फर्स्ट हैंड जो प्राइमरी एजम्पशन है दैट इज कंसीडरिंग ओनली इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन बट थ्रू फार्मुलेटर थियोरी ऑलवेज वी ट्राई टू सिंप्लीफाई द थिंग्स एंड इन दैट अटेम्प्ट अदर फोर्सेज हैव बीन इग्नोर्ड. ठीक है, नाउ कमिंग टू द फर्स्ट स्लाइड. This we were trying to introduce last time. आपको पिछली बार भी बताया था ट्रू एंड पोटेंशियल इलेक्ट्रोलाइट. क्यों इसकी जरूरत पड़ी? पहला जो क्लासिफिकेशन था इलेक्ट्रोलाइट का वो कैसा था? आप जब स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में पढ़ना तो वहां पर आप क्या बोलते हैं, कितने टाइप के इलेक्ट्रोलाइट हो सकते हैं? So weak electrolytes and strong electrolytes. हाँ, very good. इसका बेसिस क्या है? वीक और स्ट्रांग बताने का बेसिस क्या था? डिसोसिएशन, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, डिसोसिएशन. अच्छा ठीक है, ये एक स्लाइड आपको दिखा रहे हैं, जस्ट नेक्स्ट स्लाइड. इस स्लाइड के बेसिस में आप हमको बताइए कौन सा वीक है और कौन सा स्ट्रांग है. मेरे पास दो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, ये स्लाइड दिख रही है आपको जिसमें NaCl स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट है. NaCl स्ट्रांग है और एसिटिक एसिड वीक है. तो आप उसकी कंडक्टेंस वैल्यू के बेसिस में बताएंगे ना कि वो स्ट्रांग है कि वीक है. यस सर. तो यहाँ जो वैल्यू दी हुई है उसके बेसिस में देखिए क्या हो रहा है. NaCl का वाटर में कंडक्टेंस कितना है? 106 और अमोनिया में 284 है. ठीक है सर. एसिटिक एसिड का 4.7 है और 216 है. तो अभी इसको हम लोग कंपेयर कर लें, ये 106 है और ये 216 है. जिसको आपने स्ट्रांग बोला उसका कंडक्टेंस आ रहा है 106 और जिसको वीक बोला उसकी कंडक्टेंस आ रही है 216. अब क्या करेंगे सर? मीडियम चेंज होगा तो इंटरैक्शंस चेंज हो जाएंगे सर, तो कंडक्टेंस चेंज हो जाएगा. जो हम लोग का डिफिनेशन था स्ट्रांग और वीक का वो बताते समय हम लोग मीडियम का तो चर्चा करते नहीं, हम लोग तो मेंशन नहीं करते कि किस मीडियम में है. हमने तो क्लासिफाई कर दिया मैक्सिमम रिएक्शन को वाटर में ही. मैक्सिमम हम लोग वाटर में करते हैं, यूज करते हैं. लेकिन ये इंडिकेटिव क्या है कि हमारा जो स्ट्रांग और वीक का डिफिनीशन है वो एब्सोल्युटली करेक्ट नहीं है. उसके साथ हमको कहीं ना कहीं सॉल्वेंट का मेंशन करना पड़ेगा, देन ओनली इट विल बी एप्लीकेबल. ठीक है, ऐसा लग रहा है कि अगर हम जब तक सॉल्वेंट नहीं मेंशन करेंगे तब तक हमारे लिए मुश्किल होगा स्ट्रांग और वीक बोलना. इसीलिए उन्होंने क्या किया, एक दूसरा कंसेप्ट लिया, ट्रू एंड पोटेंशियल. ट्रू का मतलब क्या है? ट्रू का मतलब है उस इलेक्ट्रोलाइट में आयंस ऑलरेडी हैं, उसके लैटिस में ही है, जस्ट एक क्रिस्टल लैटिस में एक पर्टिकुलर पोजीशन में फिक्स्ड है. ठीक है, पोटेंशियल का मतलब क्या है? वो नॉन आयनिक सब्सटेंस है. जैसे आप एसिटिक एसिड ले रहे हैं ना, ऑक्जेलिक एसिड ले रहे हैं, उसमें है क्या? ऐसे तो वो नॉन आयनिक सब्सटेंस है. जब आपने वाटर में दिया, सॉल्वेंट दिया उसको, तब क्या हो गया? वो इस स्लाइड में दिखाया आपको, यहाँ देखिए आपने एसिटिक एसिड ले लिया, वाटर दिया उसको, ठीक है, एसीटेट आयन बना एंड H3O+ आयन बना. तो इस कारण से वो आयनिक फॉर्म में आ रहा है, because of protonation of the system. So those partially dissociate. हाँ, partially dissociate होता है, लेकिन उस partial dissociation में role किसका है? किसके कारण से वो partially dissociate हो रहा है? अगर आप solvent का solvent नहीं देते, तब तो वो anionic form में ही रहता. जब तक हमने उसको solvent नहीं दिया, वो इसी form में दिख रहा था हमको. तो ऐसे सब्सटेंसेस जिनके अंदर आयनिक फॉर्म में जाने की कैपेबिलिटी है बट द कंडीशन इज अ सॉल्वेंट मस्ट बी देयर, दे आर क्लासिफाइड एज पोटेंशियल इलेक्ट्रोलाइट्स एंड दोज आयनिक लैटिसेस व्हिच कंसिस्ट ऑफ आयंस इवन बिफोर दे कम इन कॉन्टेक्ट विद अ सॉल्वेंट. यहाँ सॉल्वेंट की जरूरत नहीं है, उसके क्रिस्टल लैटिस में है. सॉल्वेंट का रोल क्या होता है? इट जस्ट डिसएंगेज देम फ्रॉम देयर लैटिस पोजीशन. तो जितने भी साल्ट्स हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं ट्रू इलेक्ट्रोलाइट्स के कैटेगरी में. बाकी जो सब्सटेंसेस आप एज एन इलेक्ट्रोलाइट पढ़ते हैं दे आर पोटेंशियल इलेक्ट्रोलाइट बिकॉज
under the presence of a particular solvent, they can lead to formation of ions. Partial है कि full है, वो तो अलग issue है. लेकिन by themselves they do not have the ions in their lattice positions. तो इसी के लिए ये सारा कुछ concept सामने आता है. Water को हम लोग use करते हैं. क्यों यूज करते हैं? क्योंकि उसमें हमारे पास दो एंड हैं. एक मेरे पास ये नेगेटिव एंड है, दूसरा हमारे पास एक पॉजिटिव एंड है. तो वो काउंटर आयंस को अट्रैक्ट करता है, उन काउंटर आयंस के साथ बाइंड करता है. एंड दैट इज द बेसिस फॉर सॉल्वेशन. तो सॉल्वेंट का रोल ही यही है कि वो उसको उसके लैटिस पोजिशन से ले आए सोल्यूशन में, which can be exploited further. That is the most important difference between solutions of electrolytes and that of non-electrolytes. अभी हम लोग जो theory करने जा रहे हैं, that is for electrolytes. ठीक है? यहाँ से हम लोगों ने start किया, first hand. क्यों जरूरत पड़ी हमको ये सब discuss करने की? उसका background क्या था? वो हमने आपको इस slide पे discuss किया. Now coming to this main concept of ion-ion interaction. कुछ images यहाँ दिखा रहे हैं आपको. This Debye-Uckel theory is based on the concept of ionic atmosphere. आपको ऐसा यहाँ दिखाया है. One central ion is there, जिसकी आप बात कर रहे हैं, that is represented by Z. अब इस सेंट्रल आयन के सराउंडिंग में कौन से आयंस मेजोरिटी में होंगे? अपोजिटली चार्ज्ड आयन. यहाँ दिखाया आपको, जैसे अगर सेंट्रल आयन आपने एक पॉजिटिव आयन लिया, तो उसका आयनिक एटमॉस्फेयर में मेजोरिटी आयंस क्या होंगे? नेगेटिव आयंस होंगे. फ्रॉम द आयनिक एटमॉस्फेयर एक सेंट्रल आयन होगा जो भी आपने अज्यूम किया, और उसका सराउंडिंग में एक आयनिक एटमॉस्फेयर होगा. इस आयनिक एटमॉस्फेयर का जो नेट चार्ज होगा, दैट विल बी इक्वल इन मैग्नीट्यूड टू दैट ऑफ द सेंट्रल आयन, बट अपोजिट इन चार्ज. दो पार्ट है यहाँ पर, एक है सेंट्रल आयन, दूसरा है आयनिक एटमॉस्फेयर. थियरी क्या अज्यूम कर रही है? ये सेंट्रल आयन का जो चार्ज है उसका अपोजिट बट इक्वल मैग्नीट्यूड चार्ज इस पर कंसंट्रेट करेगा. अब हर एक आयन जो है किसी दूसरे आयन के आयनिक एटमॉस्फेयर का पार्ट है, ये आपको समझना होगा. एक्सक्लूसिवली कोई आयन किसी एक के साथ नहीं जुड़ा है. ईच आयन इज ए पार्ट ऑफ आयनिक एटमॉस्फेयर ऑफ सम अदर आयन. तो ये बेसिक थ्योरी है कि मेरा अगर कैटायन है तो उसका आयनिक एटमॉस्फेयर एनायनिक होगा नेचर में. अगर एनायन से स्टार्ट कर रहे हैं तो उसका आयनिक एटमॉस्फेयर पॉजिटिव होगा. व्हाट वी आर सेइंग, नियर एनी गिवन आयन देयर इज एन एक्सेस ऑफ काउंटर आयंस. इसका रीजन क्या है बताइए? क्यों एक्सेस आ रहा है? एनीवन ऑफ यू प्लीज. मेरी आवाज तो मिल रही है आपको? यस यस सर. हाँ, ये यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है ना, नियर एनी गिवन आयन देयर इज एन एक्सेस ऑफ काउंटर आयंस. तो इसका रैशनल क्या देंगे आप, क्या रीजन बताएंगे क्यों ऐसा होता होगा? सर उस आयन के चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती होगी. चार्ज डेंसिटी से नहीं है, चार्ज डेंसिटी तो जो भी है उसके सराउंडिंग में कौन से आयन आएंगे? अपोजिट. अपोजिट, हाँ, एक ही वर्ड बोलना है. ये तो नॉर्मल लाइकिंग है कि पॉजिटिव चार्ज किसको अट्रैक्ट करेगा? नेगेटिव चार्ज को. तो उस नॉर्मल जो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरैक्शन का फंडामेंटल बेसिस है, दैट टेल्स अस दैट इन द सराउंडिंग ऑफ अ गिवन आयन देयर विल बी अ ग्रेटर चार्ज डेंसिटी ऑफ अपोजिटली चार्ज्ड आयंस, बट दैट मस्ट बी इक्वल टू द पॉजिटिव चार्ज ना सर? यस, दैट इज द basis for development of theory that this ionic atmosphere associated charge will be equal in magnitude but opposite in sign
to that of the central reference ion. और दोनों के बीच का जो इंटर स्पेस है दैट इज टर्म्ड एज कोस्फीयर, ये यहाँ लिखा हुआ है. द इंटरफेस बिटवीन दिस सेंट्रल आयन एंड इट्स आयनिक एटमॉस्फेयर इज कॉल्ड कोस्फीयर. तो कभी कभी आपको पूछते हैं कि व्हाट यू अंडरस्टैंड. सो प्लीज रिपीट सर, प्लीज रिपीट. लास्ट में हमने बताया कि हर एक सेंट्रल आयन का एक आयनिक एटमॉस्फेयर होगा, ठीक है, ये आप समझ पा रहे हैं. और उस आयनिक एटमॉस्फेयर में कौन से चार्ज होंगे, सेंट्रल आयन का जो चार्ज होगा उसका अपोजिट चार्ज होगा. एंड थर्ड इज द स्पेस बिटवीन दिस आयनिक एटमॉस्फेयर, ये दिख रहा है आपको. हमने सेंट्रल आयन एज्यूम किया, एक आयनिक एटमॉस्फेयर एज्यूम किया, तो उसके बीच का जो इंटरफेस है दैट इज टर्म्ड एज कोस्फीयर. अब ये आप बता सकते हैं कि ये जो सराउंडिंग आयनिक एटमॉस्फेयर है वो इसको कितना अप्रोच कर सकता है, कहां तक जा सकता है, जो डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच होगा वो क्या होगा. आर नॉट मिन, जहां तक एक तो इसकी सेंट्रल लाइन की बॉन्ड और इसका जो काउंटर आयन है उसका रेडियस, यही मिलके आपको बताएगा कि क्लोजेस्ट अप्रोच कहां तक जा सकता है. Yes. तो वो भी यूज करते हैं बाद में, टाइम एवरेज जो पोटेंशियल कैलकुलेट किया जाता है उसमें ये फैक्टर लिया जाता है कि डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच क्या होगा. तो वहां तो आपको उनका रेडियस कंसीडर करना पड़ेगा. तो उससे बचने के लिए क्या किया, इस थियरी में जब प्राइमरी थियरी डेवलप कर रहे थे तो उन्होंने क्या अज्यूम कर लिया, ये पॉइंट चार्ज है. पॉइंट चार्ज का मतलब क्या होता है, कहीं आपने पढ़ा है फिजिक्स में या किसी जगह में कि जब हम किसी चार्ज को पॉइंट चार्ज अज्यूम कर लें उसका मीनिंग क्या होता है और क्यों ऐसा करते हैं. कभी कोई थ्योरी डेवलप किसी भी चार्ज के डायमेंशन से बचना हो तो फिर उसको हम पॉइंट चार्ज अज्यूम करके एक करते हैं सॉल्व. डायमेंशन को हम अपनी कैलकुलेशंस पे नहीं लेना चाहते, ठीक है, तो नहीं लेना चाहते तो हमने उसको पॉइंट चार्ज मान लिया. मतलब हम लोग केवल उसके मास से कंसर्न है, एसोसिएटेड चार्ज से, उसका साइज नहीं कंसिडर कर रहे हैं. अब ऐसा क्या होता होगा डायल्यूट सॉल्यूशंस में कि वहां ये चल जाता है और कंसिडर में नहीं चल पाता, इसके बारे में कुछ सोच पाएंगे आप. इस पूरी थ्योरी को सर डाइल्यूट में तो सर इंटरेक्शन ही नहीं बचते हैं सर, मतलब बहुत ज्यादा, मतलब जैसे पर यूनिट जो हम स्पेसिफिक कंडक्टिविटी सर वो बहुत ज्यादा कम हो जाती है, आई थिंक इसी वजह से. ये जो आयनिक एटमॉस्फेयर इसके सराउंडिंग में बना है उसका साइज और इस आयन का साइज जब ये कंसीडर करेंगे तभी तो आप निग्लेक्ट कर पाएंगे, ठीक है. तो जब डाइल्यूट सॉल्यूशन लेते हैं उस टाइम क्या होता है, ये जो आयनिक एटमॉस्फेयर इतना एक्सटेंड हो जाता है, इतने लार्जर डिस्टेंस पे चला जाता है, उसके रिस्पेक्ट में जो रेडियस है एक आयन का रेडियस किस ऑर्डर में होता है, ये कहीं पढ़ा आपने, नैनोमीटर में सर, पिकोमीटर के रेंज पे, 10^-9 मीटर के रेंज में होता है, ठीक है. तो अगर इस आयनिक एटमॉस्फेयर और इस सेंट्रल आयन का साइज में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, मान लीजिए आयनिक एटमॉस्फेयर है 100 नैनोमीटर, ठीक, और ये आयनिक रेडियस है 1 नैनोमीटर, तब तो आप निग्लेक्ट कर देंगे, 1% है. लेकिन अगर ये आयनिक एटमॉस्फेयर 10 नैनोमीटर का हो गया और रेडियाई भी 1 नैनोमीटर है, उस केस में आप इसको निग्लेक्ट नहीं कर पाएंगे, 1:10 हो गया, तो उसको कैसे छोड़ेंगे आप. यही कारण है कि जो थियोरी डेवलप की गई वो तो डायलूट सॉल्यूशंस के लिए कर लिया उन्होंने, एप्लीफा डायलूट, बाद में उसको कह दिया लिमिटिंग लॉ है. लिमिटिंग वर्ड क्यों आया, क्योंकि उसकी एप्लीकेबिलिटी के रिस्ट्रिक्शंस है, वो केवल डायलूट सॉल्यूशन पे एप्लीकेबल है, वो केवल लो वैलेंस इलेक्ट्रोलाइट्स पे एप्लीकेबल है, वो केवल हाई डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पे एप्लीकेबल है. उन सब कंडीशंस में क्या होता है, ये जो फिनोमेना के लिए मॉडल अज्यूम किया, पॉइंट चार्ज मान लिया, वो वहां पर एप्लीकेबल हो जाता है. लेकिन जब आप ये फैक्टर्स को चेंज करेंगे तब उस केस में आप देखेंगे इन फैक्टर्स को इग्नोर नहीं किया जा सकता. And therefore, you must have to consider these factors. Now, एक और फैक्टर यहाँ दिया है. आपने कॉमन आयन इफेक्ट पढ़ा है? Yes, sir. Yes, sir. यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है. When you add certain salt, it increases the ionic strength and solubility. पिछली स्लाइड में हम लोग सॉल्युबिलिटी की बात किए थे अभी. आपको बोला थे क्या
सॉल्युबिलिटी के पीछे कारण क्या है, वो उसके आयनिक क्रिस्टल से निकाल लेता है या प्रोटोनेट कर लेता है। अभी यहाँ एक सेंटेंस लिखा है ना, द आयोडाइड साल्ट इंक्रीजेज द सॉल्युबिलिटी। ठीक, कॉमन आयन इफेक्ट में क्या पढ़ा था आपने, वहां क्या था? सर कॉमन आयन में एक जो सेम आयन की वजह से सर सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होती है सर, कॉमन आयन में डिक्रीज हो जाता है ना, कॉमन आयन सप्रेस कर देता है उसका आयनाइजेशन। यस सर। और यहाँ क्या मिल गया हम लोगों को, सॉल्युबिलिटी एडेड आयन से बढ़ गई। ठीक है, तो ये हमको एक चेंज मिला यहाँ पर, इसका रीजन अभी हम लोग और डिस्कस करेंगे आने वाले क्लासेस की, कि क्या ऐसा चेंज हुआ कि हमको कॉमन आयन इफेक्ट के अपोजिट फिनोमेना मिला, that the added salt increases the solubility। एक यहाँ इंडिकेशन है कि उसको ऐड करने से आयनिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, इसलिए सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है। Now we'll see that how the ionic strength influences the solubility of the particular electrolyte। ठीक है, Now the main assumptions of this theory। सर previous slide you have just written addition of salt increases the ionic strength. But if the salt is just like a non-dissociating type, then how it will increase the ionic strength? In that case, if it is undissociated, it remains as such, except that affecting the random moment of the ions, it is not going to influence the number of ions, total ionic strength. So this ionic strength increases by addition of those salts which are getting ionized. If it is unionizable, its presence will simply hinder the movement of the ions, and in that case, conductance will be affected, not the solubility. Solubility will just be changed slightly because randomization of the सिस्टम टू अ ग्रेटर एक्सटेंट। जितना ज्यादा उसमें आप फ्लक्स देंगे, उतना ही उन आयंस के उनसे हिट करने के चांसेस बढ़ेंगे, एंड इन दैट केस यू मे गेट अ ग्रेटर सॉल्युबिलिटी ऑफ दोज इलेक्ट्रोलाइट्स ओइंग टू देयर डिसएंगेजमेंट फ्रॉम द लैटिस पोजीशंस। ठीक है सर, एक बार और एक्सप्लेन कर दीजिए। इस पार्ट में जैसे एक ये जो मेंशन किया गया है कि किसी ऐसे साल्ट को जिसकी वजह से आयनिक स्ट्रेंथ बढ़ रही है, आयनिक स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन करते हैं, इट इज सिग्मा हाफ सी आई जेड आई स्क्वायर। सारे एडेड साल्ट्स के या एडेड आयंस के कंसंट्रेशन और उनका वैलेंस, उसका जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, जो इफेक्टिव कंसंट्रेशन है, वो हम कैलकुलेट करते हैं। तो अभी इन्होंने पूछा कि अगर हम कोई ऐसा साल्ट दें जो आयनाइज ना हो, तब उसका क्या असर पड़ेगा। तो अगर वो आयनाइज नहीं होता है तो उसकी प्रेजेंस से केवल क्या होगा, जो आयंस का रैंडम मूवमेंट है जिसके चलते उसमें सॉल्युबिलिटी इंड्यूस हो सकती है, वो अफेक्टेड होगा, एंड दैट मे लीड टू सम चेंज इन द सॉल्युबिलिटी ऑफ द पर्टिकुलर इलेक्ट्रोलाइट। लेकिन वहाँ आयनिक स्ट्रेंथ बढ़ने से हो रहा है ऐसा नहीं बोलेंगे। वहाँ जो भी सॉल्युबिलिटी इफेक्ट आ रहा है, दैट इज बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एन इनर्ट सब्सटेंस इन द मीडियम व्हिच इज जस्ट अफेक्टिंग द रैंडम मूवमेंट ऑफ द आयंस। ठीक है, नेक्स्ट अपना डेवलपमेंटल थ्योरी का जो मेन एजम्पशन है वो हम आपको बताने जा रहे थे कि मॉडल ऑफ लेवाहुकल फॉर एन इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के मेन एजम्पशंस क्या है। ये हम लोगों ने डिस्कशंस में अभी बात कर लिया, व्हाट आर द मेन एजम्पशंस, दैट हाउ द आयंस एक्ट इन ए सॉल्यूशन, वो एजम्पशंस यहाँ लिखे हुए हैं। फर्स्ट इज इलेक्ट्रोलाइट्स आर डिसोसिएटेड इनटू आयंस। ये तो ठीक है, ये तो उन्होंने वहां से उठा लिया, अरहेनियस थ्योरी से। अब इनका अपना कंसेप्ट क्या आया, ईच आयन इज सराउंडेड बाय आयंस ऑफ अपोजिट चार्ज एंड एन एवरेज। ठीक है, तीसरा क्या लिया, द आयंस बिहेव लाइक पॉइंट चार्जेस। और चौथा क्या लिया, दे मूव इन ए कंटीन्यूअस मीडियम विथ रिलेटिव परमिटिविटी
इक्वल टू दैट ऑफ द सॉल्वेंट। इसका मीनिंग क्या है, वो ये अज्यूम करते हैं कि डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ द मीडियम रिमेन्स सेम थ्रू आउट। आगे की क्लास में हम आपको बताएंगे कि ये डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जिसको हम सेम मान लेते हैं पूरे सोल्यूशन में, ऐसा नहीं होता है। जब किसी आयन के सराउंडिंग में कोई अपोजिटली चार्ज आयन्स का ज़्यादा कंसंट्रेशन होता है तो ऐसे फेनोमेना को हम लोग बोलते हैं साल्टिंग आउट इफेक्ट। पढ़ेंगे आप कहीं मिलेगा आपको व्हाट यू अंडरस्टैंड बाय साल्टिंग आउट। उसमें एग्रीगेशन हो जाता है सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स का। क्यों हो जाता होगा? सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का एग्रीगेशन का क्या मीनिंग है, ये आप समझ पा रहे हैं? हम लोग अभी तक जो इंटरेक्शन बात कर रहे हैं किसकी बात कर रहे थे, आयन आयन की। और कौन सा दो इंटरेक्शन आपको बताया था, याद है आपको? आयन इलेक्ट्रोड इंटरेक्शन। वेरी गुड। और दूसरा क्या बताया था आपको? आयन सॉल्वेंट इंटरेक्शन। वेरी नाइस, आयन सॉल्वेंट। तो अब जो सॉल्वेंट आप यूज कर रहे हैं ना, वो भी क्या है, वो भी तो डाइपोल की तरह बिहेव करता है। अभी एक स्लाइड में हमने आपको दिखाया वाटर डाइपोल की तरह बिहेव करता है ना। तो अब ये जब डाइपोल की तरह बिहेव करेगा, अभी स्लाइड पे आपको दिखाते हैं। जैसे अगर आप यहाँ आ गए, ये स्लाइड जिसमें हमने आपको वाटर मॉलिक्यूल दिखाया था, ये इसके दो एंड है, एक के पॉजिटिव एंड है एक नेगेटिव एंड है। तो ये भी तो अपने को ओरिएंट करेगा। मान लीजिए आयनिक एटमोसफियर पे नेगेटिव चार्ज है, तो ये ओरिएंट करके इसका जो एच वाला एंड है वो उसकी तरफ आ जाएगा। तो ये खुद भी उसके चारों तरफ एग्रीगेट होने लगेगा। इसके कारण से उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो है वहां पर चेंज हो जाएगा एज कम्पेयर टू बल्क ऑफ द सोल्यूशन। बल्क किसको बोलते हैं, जो हमारा रेस्ट ऑफ द पार्ट है और जो विसिनिटी ऑफ द इलेक्ट्रोड है उसको हम क्लोज टू द इलेक्ट्रोड सर्फेस बोलते हैं। तो वहां जो बिहेवियर होगा ना वो उसके रिस्पेक्ट में चेंज हो जाएगा। सो दिस कॉन्सेप्ट विच इज कंसिडर्ड हियर दैट दे आर हैविंग ए कंटिन्यूअस मीडियम, ये कॉन्सेप्ट बाद में हम लोग देखेंगे ना चेंज होगा। एंड इट नॉट ए कंटिन्यूअस मीडियम, साल्टिंग आउट इफेक्ट मे बी देयर एंड एग्रीगेशन ऑफ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स आल्सो विल बी देयर अफेक्टिंग द बिहेवियर ऑफ द आयंस। ये चार एजम्पशंस आपको लिखने पड़ते हैं, व्हाट आर द बेसिक एजम्पशंस ऑफ डेबाइहोकल थ्योरी, ठीक है? अभी यहाँ पे आयन आयन इंटरेक्शन का जो हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं पिछले दो क्लास से, वो समराइज किया हुआ है। ईच इलेक्ट्रोलाइट कंसिस्ट ऑफ आयंस, पहला स्टेटमेंट। द क्रिस्टल्स ऑफ इलेक्ट्रोलाइट इज ब्रोकन इनटू फ्री आयंस व्हिच स्टेबलाइज देम इन सॉल्यूशन विद सॉल्वेंट। तो ये आयन सॉल्वेंट की वजह से हुआ। कोई भी पूछते हैं सोल्यूशन बनता क्यों है, तो वो आयन सॉल्वेंट इंटरेक्शन का परिणाम है। सॉल्वेंट आयंस को उनकी पोजीशन से बाहर ले आता है और सोल्यूशन में उनको असिमिलेट करता है। नेक्स्ट बताया, जब आयन अपनी सराउंडिंग में देखता है तो खाली सॉल्वेंट को नहीं देखता है, वो दूसरे आयंस को भी देखता है। एंड The mutual interaction between the ions constitute an essential part of the picture of an electrolyte solution because it affects the equilibrium property of electrolyte activity and interferes with the depth of the ions conductance. Therefore, this ion-ion interaction just under equilibrium condition and its effects on various properties are very pertinent. So, हम लोगों का जो पूरे discussion का gist है that is mentioned in this particular slide, ion-ion interactions. अभी आते हैं activity पे, ठीक है? हम लोगों ने discuss किया dilute solutions में क्योंकि interactions minimized है, इसलिए वहां पर activity coefficient 1 मान लिया। That is the first statement. In an ideal electrolyte solution, the activity coefficient of all the ions are equal to 1. Non-ideality arises because of ion-ion interaction. Similar charges repel each other, opposite charges attract each other. So, the ions are not randomly distributed through the solution as observed in ideal solution. Aapne ideal mein bataya, there is random distribution of ions. Lekin
रियल सॉल्यूशंस में ऐसा नहीं होता है, वहां पर रैंडमाइजेशन नहीं है, वो अफेक्टेड है क्योंकि आयंस एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं. ठीक. सो द एक्टिविटी इज रिफर्ड एज इफेक्टिव कॉन्सेंट्रेशन. डायल्यूट सॉल्यूशंस में इनइफेक्टिव हो जाता है क्योंकि ये दोनों सेम हो जाते हैं. एक्टिविटी कोफिशिएंट सिंगल आयन का नहीं मेजर कर सकते क्योंकि हमेशा जब आप इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन बनाएंगे तो वहां दोनों आयन्स होंगे. अगर इलेक्ट्रोलाइट में कैटायन है तो एनायन भी होगा, इसलिए हम लोग हमेशा मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट की बात करते हैं. ठीक है. ऑलवेज वी जस्ट ट्राई एंड डिस्कस अबाउट द मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट. एंड फाइनली this ion interaction model leads to an equation which relates the activity coefficient of an electrolyte to the concentration of other ions present. ठीक है. तो इस सारे डिस्कशन के पीछे रीजन क्या है, हम लोग एक थियोरेटिकल एक्सप्रेशन एस्टैब्लिश करना चाहते हैं जो एक्टिविटी कोफिशियंट को कॉन्सेंट्रेशन से रिलेट कर सके. ठीक है. एक्टिविटी को डिफाइन करने के कुछ एक्सप्रेशंस हैं, वो यहाँ लिखे हुए हैं. ठीक है. ये स्लाइड मिल रही है आपको, एक्टिविटी वाली देख पा रहे हैं? यस सर. इसमें हमने तीन एक्सप्रेशन दिए हैं एक्टिविटी के, लिक्विड एंड सॉलिड सॉल्यूशंस के लिए दिया है, इक्वल सॉल्यूशंस के लिए दिया है, गैसेज के लिए दिया है. ऑलवेज द इफेक्टिव कॉन्सेंट्रेशन एंड द रियल The two are related to each other with the term activity coefficient Fi. Mean activity coefficient की बात क्यों करते हैं? अभी बताया आपको, क्योंकि जब भी आप कोई इलेक्ट्रोलाइट लेंगे it will be dissociated into the two counter ions. अगर ये A, X, A, Z plus positive ions के terms में dissociate हो रहा है and Y, B, negative ions के, तो इसका मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट को कैसे डिफाइन करते हैं? मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट f प्लस माइनस इज इक्वल टू f a रेस टू द पावर x, f b रेस टू द पावर y, होल रेस टू द पावर 1 बाय x प्लस y. यही एक्सप्रेशन मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट के लिए यूज करते हैं, यही एक्सप्रेशन मीन मोलालिटी के लिए यूज करते हैं, यही एक्सप्रेशन मीन मोल फ्रैक्शन के लिए यूज कर सकते हैं. तो कभी कभी आपको न्यूमेरिकल्स दिए जाते हैं फॉर द कैलकुलेशन ऑफ मीन एक्टिविटी कोफिशिएंट आर मीन मोलरिटी ऑफ द गिवन सिस्टम. नाउ यू सी, अभी हम लोग आयनिक स्ट्रेंथ की बात कर रहे थे ना, ऐसे डिफाइन किया हाफ सिग्मा आई सी आई जेड आई स्क्वायर. ठीक है. इस स्लाइड में कुछ प्रॉब्लम्स लिखे हैं आयनिक स्ट्रेंथ से रिलेटेड, ये मिल रहा है आपको ना स्लाइड? इसमें ये मेंशन किया है कुछ प्रॉब्लम्स, आप ये प्रॉब्लम्स स्क्रीन शेयर करिए, नोट करिए, जैसे भी आप इसको अपने पास ले लीजिए. ठीक है. इस स्लाइड में जो प्रॉब्लम्स दी हुई हैं दे आर रिलेटेड टू कैलकुलेशंस ऑफ आयनिक स्ट्रेंथ. मिल पा रहा है आपको? इसका जो फर्स्ट वाला पार्ट है जहाँ लिखा है 1:1, 2:2, 1:2, 2:1, 1:3, 3:1, रिलेशन बिटवीन आई एंड सी, ये कर पाएंगे आप? हमको बता दीजिए. 1:1 के लिए आई और सी में क्या रिलेशन आएगा? हमारी आवाज मिल रही ना आपको? यस सर. आप कोई भी एक बताएंगे. आई और सी में क्या रिलेशन आएगा फॉर 1:1 इलेक्ट्रोलाइट?
anyone of you please? What would be the relation in I and C for a 1:1 electrolyte? नहीं मिल पा रहा है आपको, समझ नहीं पा रहा है आप सर, एक्चुअली बीच में सर आवाज कट रही थी। अच्छा अभी हम फिर से बता दे रहे हैं, ये स्लाइड तो आपको मिल रही है ना जिसमें ये प्रॉब्लम्स लिखी हुई हैं, चार क्वेश्चंस लिखे हैं। इसका जो फर्स्ट पार्ट हमने एक्सप्रेशन के नीचे लिखा है, इसके फाइंड द रिलेशन बिटवीन आई एंड सी, वन वन इज टू वन के लिए क्या मिल रहा है आपको? सर वन मोलर, कितना मिल रहा है? One molar ना? Yes sir. तो I और C में तो बराबर हो गया, यही आया ना? Yes sir. उसमें घबराने की बात नहीं है. You are absolutely correct that for a 1:1 electrolyte, this I is equal to C. मिल जाएगा सभी को, मिला? I का calculation कैसे करेंगे? Half C1 Z1 square. तो Z अगर आपने 1 कर दिया और C1 plus C2 है cation और anion के लिए, तो it will be divided by 2. तो I would become equal to, मिल पा रहा है आपको? हमको 2:2 के लिए बताइए क्या आ रहा? सर ये वाला कॉन्सेप्ट सर एक बार और रिपीट कर दीजिए सर। अच्छा 1:1 मान लीजिए मेरे पास NaCl है, हमने बताया आपको इलेक्ट्रोलाइट है NaCl, ये 1:1 है और हमने इसका कंसंट्रेशन लिया है 1 मोलर। अभी इसका I कैलकुलेट करिए कितना आ रहा है, हाफ C1 दिया 1 और Z1 स्क्वायर, तो Z कितना है 1, सोडियम के लिए 1 है तो 1 का स्क्वायर प्लस अगेन 1 फॉर एनायन इनटू 1 का स्क्वायर, तो आपको क्या मिला हाफ और ब्रैकेट में क्या मिला 1 + 1, तो 2/2 इज इक्वल टू 1, सो I बिकम्स इक्वल टू C, ये मिला आपको? यस सर। Yes, now you calculate for 2:2. जैसे इसी NaCl को आप चेंज कर दीजिए, जिंक सल्फेट डाल दीजिए यहाँ पर, ZnSO4 और इस सर 4 0.1, हाँ वेरी नाइस। 2:2 के लिए क्या मिला? I equal to 4C, ठीक है? Yes sir. सभी लोग कर पा रहे हैं? I would be equal to 4C. तो सर जब हम ZnSO4 consider करेंगे तो इसका concentration सर हम फिर 1 m ही रखेंगे सर, 1 molar ही रखेंगे? दोनों के लिए 1 रखेंगे, cation के लिए भी anion के लिए भी, और charge रखेंगे 2. ओके सर। cation के लिए +2, anion के लिए -2. -2. तो जब उसको स्क्वायर करेंगे और डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो 4C के बराबर आ जाएगा। 2 आ रहा है। I equal to 4C, yes sir. 4. यही गड़बड़ होती है, इसी में गड़बड़ होती है सर। 3 दे एग्जांपल हम आपको दे रहे हैं 1:2 के लिए, दे देते हैं आपको Na2SO4, ठीक है? Na2SO4 का कंसंट्रेशन दिया 0.1 मोलर, कैलकुलेट करके बताइए आई कितना आ रहा है। सर 3 आ रहा है सर। 3 आ गया ना, सबको 3 आया, 0.3 मिला, 0.1 दिया है, 1 नहीं दिया, इस पर कंसंट्रेशन 0.1 मोलर दिया। यस सर आ गया सर। सभी को मिला? यस सर। यस सर। देख लीजिए मिल रहा है सबको, हम इसको बताते हैं आपको, नोट करिए, हाफ इनटू यस सर 0.3 आ रहा है, हां 2 × 1² होगा क्योंकि 2 सोडियम आयन मिलेंगे इसमें, इसका आयन पहले लिखना पड़ेगा, जब Na2SO4 का आयनाइजेशन लिखेंगे इट वुड बी 2Na+ n+SO4 2-, तो अब ये जो 2 Na आयंस हो गए इसके लिए कंसंट्रेशन कितना हो गया 2 × 0.1 और सल्फेट का कंसंट्रेशन कितना होगा 0.1, तो आपका एक्सप्रेशन क्या आएगा हाफ ब्रैकेट में 0.2 × 1² + 0.1 × 2²
तो मिला आपको हाफ, ब्रैकेट में क्या मिला 0.2 + 0.4, हाफ ब्रैकेट में 0.6, दैट इज 0.3. सो आई वुड बी टू 3c, 5/2 नहीं आएगा. Yes, sir. इसलिए नहीं आएगा क्योंकि दो सोडियम आयन मिलेंगे यहाँ पर. सोडियम आयन 1:2 करेंगे आप या 2:1 करेंगे. जैसे 2:1 का मतलब क्या हुआ, जिंक क्लोराइड ले लें, जिंक का चार्ज 2 और क्लोराइड का चार्ज 1, फिर आप कैलकुलेट करेंगे इट वुड कम आउट टू बी 3c. तो ऐसे आप किसी भी इलेक्ट्रोलाइट के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं, हाफ C1Z1² + C2Z2² इस स्लाइड में चार प्रॉब्लम्स और एक फर्स्ट पार्ट डिस्कशन का ये दिया है ना, यहाँ पर हम आपको रोक रहे हैं. ये चारों क्वेश्चंस को सॉल्व करना है आपको, और ये फर्स्ट जो डिस्कशन के लिए लिखा है फाइंड द रिलेशन बिटवीन आई एंड सी, ये भी उसमें इंक्लूड करना है. दिस वुड बी ट्रीटेड एज द फर्स्ट असाइनमेंट फॉर यू. ठीक है, ये चार क्वेश्चंस और जो फर्स्ट डिस्कशन है कैलकुलेट आई फॉर डिफरेंट टाइप ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, ये आपकी सीट में असाइनमेंट 1 विथ टुडेज डेट ये आना है. आप करते रहिए, जब भी हम लोग थोड़ा स्टेबलाइज होंगे ये असाइनमेंट्स आपसे ले लेंगे एंड वी जस्ट इवेल्युएट इट. लास्ट मोमेंट में कोई असाइनमेंट नहीं देंगे हम आपको, लास्ट मोमेंट में कोई ऐसा भागदौड़ी नहीं करेंगे. आप अभी से हमारे साथ जस्ट थोड़ा सा कोप करिए, इससे आपके ऊपर भी प्रेशर नहीं आएगा और हम लोग के ऊपर भी प्रेशर नहीं आएगा. सर असाइनमेंट फर्स्ट क्या था सर? ये जो स्लाइड आपको शो कर रहे हैं, ये स्लाइड देख पा रहे हैं जिसमें क्वेश्चंस लिखे हुए 1 से 4 तक? यस सर, यस सर. ये मिल रहा है ना, इन्हीं चारों क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, और ये जो लिखा है फाइंड द रिलेशन बिटवीन आई एंड सी इसको भी उसमें इंक्लूड करना है, और हेडिंग डालनी है आयनिक स्ट्रेंथ. ओके सर, कर लेंगे. किसी भी स्टेज में आपको प्रॉब्लम होती है आप डिस्कस करिए सर. हाँ बताइए सर, ये जो फॉर्मूला है I = ½ समेशन ऑफ CiZi² सर, अभी जैसे हमने एग्जांपल लिया था Na2SO4 का जब हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे, तो सर जब हमें टू आयंस मिले थे सोडियम के, तो हमने कॉन्सेंट्रेशन 2 × 0.1 मतलब डबल लिया था. डबल सर, चार्ज क्यों पॉइंट चार्ज क्यों 1 ही लिया सर, चार्ज भी तो प्लस 2 होगा. आयन तो एक ही, उसका चार्ज तो एक ही है ना, जो भी आयन्स हैं चाहे एक आयन हो चाहे दो आयन हो चाहे तीन आयन हो, उनका चार्ज तो एक ही है. सो दैट चार्ज इज इंक्लूडेड. टोटल कॉन्सेंट्रेशन वुड बी कमिंग फ्रॉम डिफरेंट आयन्स प्रेजेंट, बट देयर साइज, देयर चार्ज, एसोसिएटेड चार्ज वुड रिमेन सेम. तो एक आयन का जो चार्ज है वही वहां दिया, उनके वजह से जो कंसंट्रेशन आया वो एड अप किया, चार्ज को एड अप नहीं किया आयनिक स्ट्रेंथ में. यहाँ हम एड अप कर रहे हैं उसका कंसंट्रेशन, ताकि जो इफेक्टिव कंसंट्रेशन आ रहा है वो कितना आ रहा है. ठीक है, तो जब भी ऐसी केसेज आएंगी वहां पर अगर चार्ज सिमिलर है तो वो 1 टाइम ही टेकअप करेंगे, अगर चार्जेस डिफरेंट हैं जैसे K4 Fe CN6 है तो वहां के आयन को कंसीडर करेंगे, आयरन को कंसीडर करेंगे और साइनाइड को कंसीडर करेंगे. तो जितने टाइप ऑफ आयन्स हैं उनका जो एसोसिएटेड चार्ज है दैट वुड बी कंसीडर्ड वंस. इन एडिशन टू दैट द कंसंट्रेशन टर्म वेयर एवर इट अपीयर्स वुड बी कंसीडर्ड इन टोटेलिटी, सबको टेकअप करेंगे, बिकॉज वी आर कंसर्न्ड विद द इफेक्टिव कंसंट्रेशन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट. ठीक है, yes, और डिस्कशंस करेंगे हम लोग, कर लीजिए फिर अगली क्लास में करेंगे. आपकी दूसरी क्लास का टाइम हो गया ना, होनी है ना अगली क्लास, अभी इनर्जेटिक क्लास है ना, आप ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि ऑलरेडी हम एक्सीड कर रहे हैं आपका टाइम, वहां ज्वाइन कर लीजिए. हम ये डिस्कशंस फिर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट मंडे को, नेक्स्ट थर्सडे को. सर अटेंडेंस, अटेंडेंस हमने कर लिया आपका, यहाँ जो ज्वाइनिंग है उससे कर. थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू. प्लीज ज्वाइन योर नेक्स्ट क्लास.
class we have taken your second class, sir? Second class. Last Thursday also we did the first class. This was your second class. You may please go through your next. The slides will be shared after the course. After the completion of the course, I'll share the entire things. Okay, sir. Thank you. अभी आप थोड़ा सा एफर्ट्स अपना दीजिए, राइट अप लिखिए, दिखा लीजिए जहां भी परेशानी है आपको, एंड वी ट्राई टू इंप्रूव इट. एट द एंड वी प्रोवाइड द एंटायर मटेरियल. ठीक है? यस. नेक्स्ट क्लास ज्वाइन करना है आपको.
Good morning, everyone. Am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so today I'm taking the class in hybrid mode because two students have come. Okay, and I have created a new classroom. I think only 67 students have yet joined yet, right? And I have the list of 90 students. So those who have not yet joined the new classroom, please join it because I am going to delete the old